बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान और आप देख रहे हैं बिस्मिल्लाह टॉस यूट्यूब चैनल। तो जी दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है तेज़ रफ्तार 150 सीसी लोडर रिक्शे का गियर बॉक्स ख़राब हो जाए या चलती हुई गाड़ी का गियर बॉक्स जाम हो जाए, आपके नज़दीक कोई मैकेनिक ना हो, आप अपनी गाड़ी का गियर बॉक्स खोल के कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं, जो उसका फॉल्ट है वो कैसे दूर कर सकते हैं। कंप्लीट डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो जी तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो जी दोस्तों, जो आज का हमारा टॉपिक है वो 300 सीसी लोडर रिक्शे के गियर बॉक्स है जो बिल्कुल जाम हो चुका है, जो ना फ्रंट गियर काम कर रहा है ना ही बैक गियर काम कर रहा है, और गियर के अंदर से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, शोर आ रही है। वो शोर किस वजह से है और आवाज़ किस फॉल्ट की वजह से आ रही है, उसकी कंप्लीट डिटेल आपको देंगे। तो जी दोस्तों, अपने सबसे पहले फॉल्ट चेक करने के लिए अपने 13 नंबर की गोल्ड राड की मदद, जो गियर बॉक्स की बैक साइड वाली पत्ती है 13 नंबर की गोल्ड राड की मदद से अपने उसके चारों बोल्ट जो वो खोल लेने हैं। तो बोर्ड खोलने के बाद जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो गियर बॉक्स के अंदर फॉल्ट है वो फॉल्ट किस वजह से होता है उसकी भी आपको बताएं। जो आप अपनी गाड़ी का गियर बॉक्स है उसका फॉल्ट कैसे दूर कर सकते हैं। तो जी दोस्तों, अपने चारों बोर्ड खोल लेना है। बोर्ड खोलने के बाद अपने गियर बॉक्स की जो पत्ती है उसको बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं जो गियर बॉक्स की पत्ती है वो बाहर आ चुकी है। तो उसके बाद जी दोस्तों, अपने सिंगल पेचकस की मदद से जो गियर बॉक्स की सील है, टिक्की सील है, तो जी दोस्तों आपने उसको भी बाहर निकाल लेना है। जो उसका जैन है वो भी आपने बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं जो सील है वो बाहर आ चुकी है। सील बाहर निकालने के बाद तो आप देख सकते हैं जो इसका बैरिंग है वो बिल्कुल ठीक है, जो उसकी सील है वो भी ठीक है। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो गरारी है वो बिल्कुल जाम हो चुकी है। जो मेन शाफ्ट है वो हल्की सी वर्किंग कर रही है। तो अपने प्लास की मदद से जो उसकी फुल गरारी है अपने उसको बाहर निकाल लेना। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो फुल गरारी है वो बिल्कुल डैमेज हो चुकी है। जो उसके कट है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से जो गियर बॉक्स है वो बिल्कुल जाम हो गया था। तो ये जो कट है ये किस फॉल्ट की वजह से ख़राब होते हैं। तो जी सर, जिस टाइम पे आप बैक गियर लगाते हैं या फ्रंट गियर लगाते हैं, अक्सर गाड़ी का जो है वो गियर आधा लगता है आधा नहीं लगता, जिसकी वजह से गियर जो है वो स्लिप मार जाता है। और सीएल ना होने की वजह से भी जी दोस्तों जो गियर बॉक्स की गरारियाँ वो ख़राब हो जाती हैं। तो ये जिस टाइम भी आप अपनी गाड़ी का इंजन ऑयल तब्दील करते हैं उसके साथ अपने गियर बॉक्स का जो ऑयल है वो भी तब्दील कर लेना। तो जिसके ऑयल तब्दील करने की वजह से आपकी जो गियर बॉक्स की लाइफ है वो बढ़ जाएगी और आपके गियर बॉक्स ज़्यादा से ज़्यादा दिन चलेगा। तो जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई हो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा मेरे आने वाली हर नई वीडियो पहुँच सके। तो जी दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।